तलब, ये शौक, ये तमन्ना, ये जज्बा
امام محمد رحمت اللہ علیہ امام ابو حنیفہ کی مجلس میں گئے, امام صاحب نے کہا آپ چلے جائیں چھوٹے ہیں, ہمارے یہاں وہی بیٹھے گا جو حافظ قرآن. امام محمد وہاں سے چلے گئے, ان کے دل میں ایک صدمہ ہوا, ایک افسوس ہوا کہ میں ان کی مجلس میں نہیں بیٹھ سکا. تو اندر ایک طلب, ایک شوق, ایک جذبہ, ایک حوصلہ ہوا. امام محمد اپنے گھر گئے, اسی حوصلہ, اسی تمنا, اسی شوق, اسی جذبہ کی بنا پر ایک ہفتے میں سات دنوں میں قرآن کریم کے حافظ بن گئے, سات دنوں میں قرآن کریم کے حافظ بن گئے. ابن شہاب زہری رحمت اللہ علیہ, انہوں نے دیکھا بڑے بڑے لوگ حافظ قرآن ہیں, بہتر قرآن پڑھتے ہیں اور لوگوں میں ان کی عزت ہے. اب ان کے دل میں ایک حوصلہ آیا, ایک تمنا, ایک شوق, جذبہ آیا, انہوں نے قرآن کریم کو یاد کرنا چاہا. آٹھ دنوں میں ابن شہاب زہری رحمت اللہ علیہ حافظ قرآن بن گئے. عزیز طلبہ, یہ کون سی چیز تھی جس نے ایک ہفتے میں قرآن کریم کا حافظ بنا دیا؟ بات یہ ہے کہ انسان اگر ارادہ کرتا ہے کہ مجھے چاند تک پہنچنا ہے, ارادہ کرتا ہے مجھے سمندر کی تہوں میں جانا ہے, ارادہ کرتا ہے کہ زمین و آسمان کے درمیان ہمیں سیٹلائٹ فٹ کر دینا ہے, ارادہ کرتا ہے کہ میٹل کا بنا ہوا بنی ہوئی سواری ہوائی جہاز اس کو ہمیں فضا میں اڑا دینا ہے. تو دنیا والے جو ارادہ کرتے ہیں, اپنی طلب, اپنے شوق, اپنی تمنا, اپنی محنت, اپنی لگن, اپنی جفا کشی کی بنیاد وہ کر لیتے ہیں. تو ہم اور آپ تو ایمان والے, ایمان کی طاقت رکھنے والے ہیں. اے بچوں, تمہارے گھر میں ایمان کی طاقت ہے, آپ کے گھر میں قرآن کا نور ہے, آپ کے گھر میں نمازوں کا نور ہے. اگر آپ کے دلوں میں یہ شوق, یہ جذبہ, یہ تمنا, یہ ولولہ ہر دم دنوں میں رہے گا, آپ انشاءاللہ جلد سے جلد حافظ قرآن بن جائیں. ہارون رشید کے زمانے میں بغداد کے علاقے ایک گھرانہ, ایک خاندان تھا, علم کا چرچا تھا, ہر ایک دوسرے کو دیکھتا تھا, بلا حافظ قرآن, بلا حافظ قرآن. چھوٹا سا بچہ, بالکل معصوم سا چھوٹا سا بچہ حافظ قرآن بن گیا. یا پھر اس کو حافظ قرآن کس نے بنایا؟ کیا صرف استاد نے بنا دیا؟ نہیں, استاد کی دعا, استاد کی محنت اپنی جگہ, لیکن اندر جو ہے کہ اندر شوق اور جذبہ ہے. اتنا چھوٹا بچہ تھا کہ حافظ قرآن بن گیا. باپ اسے لے کر ہارون رشید کے دربار میں پہنچا. اتنا چھوٹا بچہ تھا کہ اسے شاہی دربار کا بھی زیادہ خیال نہیں تھا. تو باپ نے اپنے بیٹے سے کہا, بیٹا تو حافظ قرآن بن گیا, ذرا قرآن سنا. اب جو اس نے قرآن سنانے کی بات آئی تو بیٹا باپ سے کہتا ہے کہ ابو پہلے سور کھلاؤ تب قرآن سنا, گڑ کھلاؤ تب قرآن سنا. بادشاہ کے دربار میں گولڈ مانگ لیتا, بادشاہ کے دربار میں کوئی اور ہیرا موتی مانگ لیتا, لیکن بادشاہ کے دربار میں کیا مانگتا ہے؟ سورج مانگتا ہے. وہ مانگتا ہے مجھے چاکلیٹ دے دو, مجھے گڑ دے دو. اتنا چھوٹا بچہ وہ قرآن کریم کو یاد کرتا ہے. میرے بچوں, ہمارے قوم میں اللہ تعالیٰ نے آپ ہی جیسے چھوٹے چھوٹے بچوں کو بچپن کے زمانے میں کم سے کم مدتوں میں اللہ نے انہیں حافظ قرآن بنا کر ہمیں آپ کو سمت دیا ہے کہ جلد سے جلد اگر تم حافظ بننا چاہتے ہو, اپنے سینے میں قرآن کو ڈالنا چاہتے ہو, تو پہلی چیز سیمپل کو دیکھو, اور سیمپل کو دیکھ کر اپنے دل میں شوق اور جذبہ اور ولولہ اور حوصلہ کو پیدا کرو. نمبر دو پہ مسلسل محنت کرو, مسلسل لگے رہو, کنٹینیو محنت کرو. یا کنٹینیو کرنا پڑے, آپ اگر ابسینٹ ہو گئے, نادا کر دیا, آپ نے کچھ دن آئے کچھ دن نہیں آئے, پڑھا نہیں پڑھا, نہیں, بلکہ جو بچہ مسلسل پڑھے گا چاہے تھوڑا ہی یاد کرتا رہے, اگر آپ مسلسل پڑھیں گے, شوق اور جذبے کے ساتھ کنٹینیو پڑھتے رہیں گے اور اس امید سے پڑھیں گے
दुआ याद करना है कि इसकी बुनियाद पर भी अल्लाह ताला आपको हाफिज कुरान बना दे। तो दो चीजें हैं, एक को तलबे साबित कहते हैं, सच्ची तलब कहते हैं, और दूसरे नंबर पे मुसलसल कंटिन्यू लगे रहना, मेहनत करना, इससे भी इंसान जल्द से जल्द हाफिज कुरान बनता है। अब ये दो चीजें आप में होती होंगी, आपके असातिज़ा आपके अंदर एक स्पिरिट पैदा करते होंगे, मगर ये आपकी स्पिरिट, आपका ये शौक जज्बा मध्यम पड़ जाता होगा, कम हो जाता होगा, उसका लेवल नीचे आ जाता होगा। कभी आप क्लास में होते होंगे, आपके अंदर शौक बढ़ता होगा, जज्बा आता होगा, लेकिन यहाँ से जाने के बाद आपका ये जज्बा, आपका ये शौक और आपकी मेहनत का जो लेवल, वो लेवल बहुत नीचे हो जाता होगा। तो आखिर ये नीचे क्यों होता है, आपका शौक खत्म क्यों होता है? जो बाहर का माहौल, बाहर का जो माहौल, उस माहौल की बिना पर, मोबाइल के माहौल की बिना पर, गलत रस्म रिवाज के माहौल की बिना पर, और जो बाहर का वो माहौल जिसको आप पसंद नहीं करते दिल से, उस माहौल से आप अगर दिलचस्पी रखते हैं, मोबाइल की चीजों से आप दिलचस्पी रखते हैं, अपने वक्त को आप बेकार चीजों में जाये करते हैं, अपने घरों में ऐसी चीजों को देखते हैं जिसको नहीं देखना चाहिए, तो इस गुनाह की वजह से आपकी मेहनत का जो लेवल है और आपके अंदर का जो शौक, जो स्पिरिट है, वो कम हो जाता है। फिर उसके बाद आप याद करना चाहते हैं तो याद नहीं होता, आप बैठना चाहते हैं, बैठने का जी नहीं चाहता, इसलिए शौक और जज्बे के साथ कंटिन्यू मेहनत के साथ हमें अपने आप को उस माहौल से बचाना पड़ेगा, उन चीजों से बचाना पड़ेगा, उन रास्तों से बचाना पड़ेगा, जो रास्ते, जो चीजें, जो मोबाइल हमारे अंदर पॉइजन बनते हैं और हमारे इल्म के रास्ते में रुकावट बनते हैं, उससे अपने आप को बचाना पड़ेगा, अपने आप को रोकना पड़ेगा। बच्चों, आप जैसे छोटे छोटे बच्चे पढ़ते
रहते हैं, फिर कलाम बनाते हैं। तो उन्होंने फरमाया अल्लाह ने मुझे जो इल्म दिया है कुरान का, अल्लाह ने मुझे जो इल्म दिया है हदीस का, और अल्लाह ने जो मुझे टाइम दिया है, जो जिंदगी दी है अल्लाह, जो वक्त हमें दिया है अल्लाह ने, मैं चाहता हूँ मेरा कोई टाइम, मेरा कोई भी वक्त, मेरा कोई भी घंटा बगैर किसी अमल के खाली ना गुजरे। मेरा कोई अमल इबादत में जाए, कोई टाइम हमारा इबादत में या तिलावत में या किताब पढ़ने में पढ़ाने में गुजरे। इतना उन्होंने जब अपने टाइम की हिफाजत की बचपन से, तो अल्लाह ताला ने उसे ऐसा काम दिया कि रहती दुनिया में जब तक दुनिया रहेगी तब तक उनके उससे फायदा उठाया जाएगा। मेरे अजीज बच्चों, इस बात की कोशिश कर लो कि अगर हम कुछ बनना चाहते हैं, कुछ संवरना चाहते हैं, तो हमें अपने आप को जरा रिजर्व करना पड़ेगा, अपने आप को एहतियात के साथ रखना पड़ेगा, अपने आप को उस माहौल से बचाना पड़ेगा जो माहौल आपकी आंखों को, आपकी जबान को, आपके ब्रेन को, आपके दिमाग को खराब करता है। ऐसी चीजों से अपने आप को बचाना होगा और हरदम के लिए तलब, ये शौक, ये जज्बा रखना पड़ेगा कि जिस कुरान को मैं याद करने कर रहा हूँ, इस कुरान को याद करने वाले हफ्ते में याद किए हैं, किसने 7 दिन में याद किया, किसने 30 दिनों में याद किया, बल्कि मिसाल देती है कि उन्होंने 30 दिनों में कुरान करीम को याद किया। अल्लाह ताला ने बड़ी नेमत अता फरमाई है। पहली चीज मैंने बताया था कि तलब सादिक को, और दूसरी चीज मैंने बताया जिसने मुसलसल करती क्यों मेहनत को, और उसके जिम्मे में मैंने बताया बैकग्राउंड के तौर पर उससे बचने का तरीका, और तीसरी चीज है कि जिस अल्लाह के कुरान आप याद करते हैं, उस अल्लाह से बहुत दिल के साथ दुआ करो, बहुत दिल के साथ अल्लाह से दुआ करना कि अल्लाह ताला मैं आपके कुरान को, आपके कलाम को अपने सीने में उतार रहा हूँ, अल्लाह जल्द से जल्द उस कुरान का नूर हमारे दिल में अता फरमा दे, कुरान के नकूश हमारे दिलों में अता फरमा दे। आप बार बार दुआ करेंगे, बाप के बहुत से ऐसे बच्चे जो भी मासूम हैं उनकी दुआ तो और भी कबूल होगी, और जो बच्चे बड़े हैं अल्लाह पाक देखेंगे, अच्छा दुनिया के हजारों लाखों बच्चे सड़कों में फिर रहे हैं, होटल में काम कर रहे हैं, और ये बच्चा मेरे कुरान को पढ़ता है और कुरान की ये दुआएं मांगता है, अल्लाह ताला को रहम आएगा और जल्द से आप हाफिज़े कुरान बन जाएंगे। करेंगे इंशाल्लाह, तो अपने शौक को, तमन्ना को बढ़ाना है, कंटिन्यू मेहनत पे लगना है, पाबंदी के साथ पढ़ना है, और अपने अल्लाह ताला से मांगते रहना है, और ऐसी चीज़ों से हमें अपने आप को बचाना है कि जो चीज़ें हमारे इस रास्ते में रुकावट बनती हैं और जिससे हमें इस रास्ते में नुकसान पहुंचता है। मेरे अजीज तलबा, हमारा जो ये टाइम है, हमारा जो ये वक्त गुजर रहा है, जो आपका भी बचपना का जमाना जिसको कहते हैं, ये बचपने का जो जमाना है, ये बचपने का जमाना या कोई भी जमाना, ये बर्फ के सिल की तरह, इसकी तरह है बर्फ के सिल की तरह, अगर बर्फ को आप कहीं छोड़ दोगे तो बर्फ की जो सिल है ना वो धीरे धीरे पिघल जाएगी और खत्म हो जाएगी, उसका नाम और निशान मिट जाएगा, उसका वजूद खत्म हो जाएगा, उसका कोई चर्चा बाकी नहीं रहेगा। लेकिन अगर आपने उसको सेव कर दिया, उसको खास बॉक्स में आपने उसको रख दिया, ऊपर से उसको आपने कुछ नाम दिया, वही बर्फ की सिर्फ सुबह से शाम तक काफी रहती है। इसी तरह अगर आपने मेहनत, मुजाहदा, अपने शौक, अपने लगन, अपने कंटिन्यू मेहनत की चादर अगर आपने अपने वक्त पे डाल दिया, तो आपका यह वक्त कीमती बन जाएगा, महफूज रह जाएगा, वरना आपका ये वक्त आपके हाथों से निकल जाएगा। तो इसके बाद आप बड़े होंगे, आप बड़े होंगे तो पता नहीं अल्लाह ताला अगर आपको नुकसान पहुंच जाए कि आप मारे मारे फिरे, इधर से उधर दौड़े दौड़े रहे, कोई इज्जत ना हो और कोई आपको मकाम ना हो, इसलिए चाहते हैं अच्छी जिंदगी अगर चाहते हो, इज्जत जिंदगी अगर चाहते हो, आखिरत और दुनिया दोनों में नजात और इज्जत अगर चाहते हो, तो अपने वक्त की हिफाजत कर लो। अल्लाह ताला ने वक्त की कसम खाई। आप देखो अजीज बच्चों, ये जो टाइम है ना, सुबह का टाइम, फिर सुबह 8 बजे 9 बजे का टाइम, फिर दिन का वक्त, फिर रात का वक्त, ये फजर का वक्त, ये नमाज का वक्त, ये मामूली नहीं है, बल्कि अल्लाह ने तो फजर की कसम खाई, अल्लाह ने सुबह चाश की कसम खाई, अल्लाह ने दिन की कसम खाई, अल्लाह ने रात की कसमें खाई, अल्लाह ने जमाना की कसमें खाई, ये तमाम चीजों की अल्लाह ने कसम क्यों खाई? इसलिए
इसलिए कि ये जो टाइम टेबल है वो अलग अलग टाइम पीरियड है, ये अल्लाह दुनिया में बेकार नहीं है, ये बहुत कीमती है। लिहाजा इस तमाम पीरियड को, तमाम टाइमों को कीमती बनाओ, इसलिए अल्लाह ताला ने वक्तों की तस्वीर आई है। फिर उसके बाद देखो कि नमाज को अल्लाह ने पाँच टाइम के साथ फिक्स किया है, ऐसा नहीं कहते कि पाँच नमाजें पढ़ो, अल्लाह ने पाँच टाइम के साथ फिक्स किया है। इससे कुछ पता चलता है कि हमारी जिंदगी में जो टाइम टेबल है वो बहुत अहम है, अल्लाह ने तस्वीर आई है। लिहाजा इस टाइम टेबल की हमें फिक्र करनी चाहिए, ये फिक्र करेंगे तो इंशाल्लाह इसकी बरकत, इसका फायदा हम लोग महसूस करेंगे और जल्द से जल्द अच्छे से अच्छे हाफिज मकाम बनेंगे। मेरे बच्चों, तुम्हारी जिंदगी में इस वक्त जो सबसे बड़ा वाइजन है, सबसे बड़ा जो सबक है, वो आपके लिए आपका मोबाइल, आपके लिए आपका मोबाइल। कितने ऐसे बच्चे हैं जो टीचर के समझाने पर, उस्ताद के समझाने पर मोबाइल को बाल नहीं लगाते। आपके लिए तय कर लिया, जब तक मैं हाफिज कुरान नहीं बनूंगा उस वक्त तक मैं मोबाइल अपने हाथ में नहीं लूंगा। अगर आपने तय कर लिया तो इंशाल्लाह سبحان الله।